देखो साथियों, आज हम पहुंच चुके हैं सिरदर्द रिजॉर्ट। इन बात बड़े नजर लाएंगे ना चलना किधर है? काम करने की है दोस्तों, देखते हैं 10 मिनट खा लेने लीजिए। दोस्तों बहुत बुरा हाल है, ये राइस के पास अपना बड़े बड़े गोली हैं वो दोस्त। देखिए दोस्तों, ये है सिरदर्द रिजॉर्ट के बाहर का दृश्य, आप देख सकते हैं। आइए जरा रास्ते का भी आपको दिखाते हैं। रास्ता देखिए दोस्तों, ये ढोलना पड़ा है। देखिए दोस्तों, भारी भरकम मलबा। आप बिना टोल प्लाजे के अब मनाली आ सकते हैं। 5 घंटे लगेंगे पर। बहुत ही दुर्दयी दशा हुई है दोस्तों। अभी भी पानी निकल रहा है पहाड़ों से। कम से कम 20 फुट ऊपर का रोड में दो यात्री। देखिए दोस्तों, ये पतली से आगे का दृश्य है। कार्य प्रगति पर है। इस जा तो ये भी नीचे जा थोड़ा। पूरा रोड जा चुका है यहाँ पे और ज़्यादा समस्या लोगों को पेश आ रही है। हिमाचल पुलिस के हमारे जवान मुस्तैदी से ये सेवाएं दे रहे हैं दिन रात। ये देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं हिंदू टॉप का हाल। ये रास्ता जिप्सी में या 4x4 में ही तय हो सकता है। किनारे पे चलाएंगे और नहीं बना के। तो ये हम क्लास पहुंच चुके हैं। ये तो बहुत मुश्किलों का सामना करके हैं। आलू ग्राउंड मनाली।
रोड की गाड़ी भी डेंजरस रोड ये बन चुका है। यहाँ से ट्रैवल करना बहुत ही मुश्किल है। देखिए आप दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे सड़क का कोई नामो निशान नहीं है और मनाली पूरा खाली पड़ा हुआ, पूर्णतः विराम लग चुका है मनाली। सुनसान मनाली देख सकते हैं। नेचर पार्क मनाली के सामने की तस्वीरें। देखिए दोस्तों, बहुत बुरी हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप? और हम देखिए यहाँ मनाली की वादी में यहाँ पहुँचे हैं हम। कहाँ? वशिष्ठ। दाघर आ जाओ। तो ये हम हैं और ये शाम के बज चुके हैं 7 और हम देखिए मनाली में हैं। सभी सर के साथ आए थे, ज़रा कॉल पे देख सकते हैं आप। ये देखिए अभी काम चला हुआ है इधर जोरों शोरों में।